हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। अगर आप मेरे चैनल बर्ड्स के शौकीन में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें। तो शुरू करते हैं हम आज का व्लॉग। तो दोस्तों, हमने जो अपनी मुर्गी को अंडों पर बिठाया था ना, इसके सिर्फ 4 ही चूज़े निकले, बाकी अंडे ख़राब हो गए थे। पता नहीं क्यों इसके बाकी इतने सारे अंडे ख़राब हो गए। तो अंडे तो हमने उठा लिए थे, लेकिन इसके पास सिर्फ 4 चूज़े थे। रात को बारिश हुई, सुबह मैंने आके देखा तो इसके 2 चूज़े और मरे हुए थे। अभी हम इसके केज की करेंगे सफाई और फिर हम इसको मुर्गे के साथ छोड़ देंगे, जो हमारा लाल मुर्गा था ना, उसके साथ। तो दोस्तों, अभी हमने अपनी मुर्गी और इसके चूज़ों को बाहर निकाल लिया। हमने इसके साथ अपने दूसरे चूज़े जो हम लेके आए थे और अपना बैंटम का चूज़ा जो था उसको भी रखते हैं, छोड़ते हैं, देखते हैं ये कुछ कहती है उनको या नहीं। अगर कुछ नहीं कहती तो फिर उनको इनके साथ ही छोड़ देंगे। तो दोस्तों, अभी हमने अपने सारे चूज़ों को निकाल लिया। ये जो इनकी माँ है, अब इनको इसके पास छोड़ते हैं और देखते हैं। तो दोस्तों, हमने अपनी मुर्गी को चूज़ों के पास छोड़ा तो इसने जैसे ही देखा दूसरे चूज़ों को, ये तो उनको मारना शुरू हो गई। अभी हम इसके पास से इसके भी चूज़े हटा लेंगे और इसको अपने लाल वाले मुर्गे के साथ छोड़ेंगे। तो दोस्तों, हमने केज के अंदर की सफाई तो कर ली है, लेकिन हमने केज के बाहर गंद डाल दिया। अभी हम इसको भी सारा उठाते हैं और हम मुर्गी को इसके अंदर दोबारा वापस छोड़ते हैं। तो दोस्तों, अभी हमने अपनी मुर्गी को अलहदा कर दिया और इसके चूज़ों को अलहदा कर दिया।
तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ आप सबको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल बर्ड्स के शौकीन को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।